करते हैं अभी स्टार्ट इसको, तो साउंड सुन सकते हो। वाह भाई वाह यार, इसको बोलते भाई काम। जो काम हुआ ना ये हुआ है भाई काम। मैं तो एक ही बात बोलूँगा भाई, ज़िंदगी में एक बार मेरी नोट कर लेना कि सुनेत एजेंसी में भाई कदम भी मत रख देना आप। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल तिशान मोटर व्लॉग्स। कैसे आप सभी, आई होप अच्छे होंगे। तो गाइस अभी हम RS 200 पे, जो पहले ही आपने देखी है, जिसके साथ ड्रैग रेस हुई थी MT की। तो अभी जा रहे हैं अपनी रैप्टर को लेके। फाइनली आज रैप्टर घर आ जाएगी और उस पर ब्लॉग वगैरह बनाएंगे। देखते हैं भाई, आराम से चलानी पड़ेगी अभी थोड़ा टाइम। तो अभी इसको भी भाई, इसकी लुक वगैरह आपको दिखाएंगे आगे पेट्रोल पंप पे। काफ़ी ज़्यादा सेक्सी बना रखी है, क्योंकि जब चंडीगढ़ से अभी आया है जस्ट, और मेरे साथ पालमपुर निकल आया ये। तो मैंने लुक वगैरह देखी भाई, काफ़ी ज़बरदस्त ऑसम अल्टीमेट लुक है। तो रिंग्स वगैरह तो आपने पहले देखे थे भाई। अंडर वैली और ब्रेक लाइट जो है वो इंस्टॉल करवा रखी है, वो आपको फुल लुक भाई दिखाएंगे अल्टीमेट। मैं भी सोच रहा हूँ कि नेक्स्ट मंथ चलूँ चंडीगढ़ काम करवाऊँ, लेकिन देखते हैं अभी कितना खर्चा। वैसे तो पता है मेरे को खर्चा ज़्यादा 18-20 हज़ार आ ही जाएगा। तो उसके बाद देखते हैं क्या क्या काम करवाते हैं रैप्टर पे। मॉडिफिकेशन के साइड ज़्यादा ध्यान रखूँगा अब मैं। भगाऊँगा भगूँगा नहीं, क्योंकि भाई अभी सब ख़त्म हो गया भगाने का काम। अब कोई भगाएंगे भगूएंगे नहीं, बस ये है मॉडिफिकेशन की तरफ ध्यान देंगे। और ड्रैग रेस वगैरह भाई ज़रूर करेंगे, क्योंकि ड्रैग रेस पे आप भाई काफ़ी ज़्यादा प्यार दिखा रहे हैं अपने भाई को। क्योंकि मेरे को लग गया पता कि आपको ड्रैग रेस वगैरह काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। तो ड्रैग रेसेस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा ड्रैग रेसेस पे ही वीडियो बनाऊँ। और जो देखते हैं क्या काम अपने रैप्टर पे हो तो गया। वैसे फ़ोन आया था मेरे को एजेंसी से कि भाई आ जाना 5-5:30 बजे से पहले। तो अभी तो निकल चुके हैं, आराम से जाएंगे। अभी आपको लुक आगे दिखाते हैं पेट्रोल पंप पे खड़े होके। थोड़ी सी भगाते हैं इसको भी। लीनिंग में मेरे को डर लग रहा है भाई, अंडर वैली गई तो फिर भाई मेरे को बोलेगा कि अंडर वैली चली गई, इसलिए मैं भगा नहीं रहा हूँ इतनी। तो गाइस ये रही अपनी रैप्टर। भाई कितना काम हुआ, स्टार्ट शूट करने देखिए। क्या ठगोई है शायद, और वो पता नहीं होना। ਇਹ ਬੋਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲਾਈਏ ਸੀ ਬੋਨ ਦੀ ਹੈ ਨਾ ਭਾਈ। ਇਹ ਲੱਗਦੀ ਹੋਈਆਂ ਹਾਂ ਸੀਲ ਹੀ ਲੱਗਦੀ, ਬੋਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਦੀ ਵੀ। ਸਪਲੈਂਡਰ ਇਹ ਬੋਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆ ਚੁੱਕੇ ਭਾਈ। ਸਾਡੀ ਏਜੰਸੀ ਬੰਦ ਕਰਾ ਰਹੀ थी मेरे बेकार है भाई। मैं एक बारी वीडियो पाई थी उन्होंने 3 बारी नहीं, पहली बारी 1.5 साल पहले होया ना हदा। उसके बाद सैट रहना चाहिए ना बाइक। उसके बाद क्या होया, कूलेंट लगी पे मिक्स होना इंजन ऑयल च, दे सीन रहा। फिर पक्खा लगी पे चालू रहना, बड़े बड़े सीन दे। तो गाइस अपनी रैप्टर फुल रेडी हो चुकी है, घर जाने के लिए तैयार हो चुकी है। तो अभी तो थोड़ा सा काम हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे पानी वगैरह की दिक्कत आती है, अंदर चला जाता है। तो वो कर रहे हैं अभी सेट। तो ये मैं सोचने की भाई ने ड्रेस वगैरह नहीं डाली है। टाइम ओवर हो चुका है, आपको टाइम भी दिखा देते हैं। देख रहे हो 6 बज चुके हैं। तो बाकी तो फुल रेडी है। इंजन साउंड वगैरह आपको सुनाते हैं आगे, थोड़ा सा काम होने देते हैं। बाकी आपको बताते हैं भाई क्या दिक्कत क्यों आ रही थी। जहाँ पे पहले काम करवाया था उनकी वजह से क्या क्या दिक्कत आई है।
तो मिलते हैं आपको आगे। करते हैं अभी स्टार्ट इसको, तो साउंड सुन सकते हो। ये है ओरिजिनल साउंड इसकी, तो अपने भाई लोगों ने इन्होंने किए काम, तो देख सकते हो। तो भाई अभी तो साउंड वगैरह भाई सब कुछ ओके है। तो ये नहीं है कि पहले जैसा काम है इस पर, पहले तो काफ़ी ज़्यादा बेकार काम है। वो आपको रास्ते में बताएंगे इसका क्या क्या काम हुआ, किसकी वजह से क्या दिक्कत आई है। और बाकी तो मिलते हैं आपको। गोप्रो पे बारिश काफ़ी ज़्यादा लगी हुई है बाहर। तो भाई थैंक यू, काम बढ़िया है ये भाई। ओके भाई, तो अभी चलते हैं गाइस। कभी बार तो बारिश वगैरह काफ़ी ज़्यादा लगी हुई है। तो गाइस यार पूरा भीग चुका हूँ मैं, और देख सकते हो पीछे बारिश लगी थी काफ़ी ज़्यादा। ये रही अपनी रैप्टर। तो अभी तो भाई चला के ले आया मैं, तेल नहीं है इसमें, तेल नहीं डलवाया क्योंकि वहाँ पे बारिश लगी हुई थी, जल्दबाजी में निकला है तो पूरे गिले हैं। तो अभी घर की तरफ निकलते हैं भाई। बंदे देख रहे हैं भाई मुड़ मुड़ के रैप्टर को, अभी तो कोई काम नहीं करवाया अभी। भाई साउंड सुनो यार, ये लो, वाह भाई। ये इसका नेट थोड़ा सा फ्री है, ये करवाना पड़ेगा अपने को सेट। वाह भाई वाह यार, इसको बोलते भाई काम। जो काम हुआ ना ये हुआ है भाई काम, ये नहीं भाई बेकार सा काम सुनेत में। भाई मैं तो बोलता हूँ भाई ज़िंदगी में कभी मत जाना, ज़िंदगी में भी ना। सर्विस करवाने कुछ काम भी होगा ना भाई इंजन का, भाई पालमपुर साइड जाओ या फिर मटोर जाओ भाई, वहाँ पे काम करवाओ। जो मटोर में खुली है नई एजेंसी, वहाँ पे काम करवा लो चाहे। और भाई सुनेत में बिल्कुल भी मत जाना भाई, बिल्कुल भी। पैसा बर्बाद होगा वहाँ पे भाई, इतना पैसा बर्बाद किया ना वहाँ पे जाके, हद से ज़्यादा भाई। जितने की लिए ना भाई उससे डबल लगा चुका हूँ अभी तक। तो आज जाके सेट हुई है भाई, 20,000 रुपये लगा के आज सेट हुई है भाई। बिल अभी तक मेरे को वहाँ पे लाइट नहीं थी, तो बिल अभी तक दिए नहीं उन्होंने। बाकी तो भाई अभी तक तो मेरे को एक नंबर काम लगा। जो साउंड है ना भाई एकदम स्मूथ साउंड, जैसे अभी एजेंसी से निकाली हो वैसी साउंड है। काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है भाई चलाने में। अब ये 100, 150, 200 किलोमीटर आराम से मेरे को देखना पड़ेगा, क्योंकि न्यू वर्क हुआ है इस पर, तो उसको थोड़ा सा सेट बहने में टाइम लगेगा। टाइम सेट तो बैठ चुका है, लेकिन जैसे न्यू बाइक लेते हैं ना भाई, थोड़ी आराम से चलानी पड़ती है एक आधी सर्विस में वैसे। लेकिन इसको सर्विस नहीं देखनी पड़ेगी, बस ये 100, 150, 200 किलोमीटर थोड़ा आराम से जाना पड़ेगा। उसके बाद भाई आराम से फिर मज़ा आएगा। अब तो भाई काश ऐसा काम मेरा फर्स्ट टाइम ही हो जाता ना, तो आज तक कोई दिक्कत नहीं आनी थी। पर यार मैं तो एक ही बात बोलूँगा भाई, ज़िंदगी में एक बार मेरी नोट कर लेना कि सुनेत एजेंसी में भाई कदम भी मत रख देना आप, पैसा बर्बाद होगा भाई, सीधा बोल रहा हूँ मैं। इसके ऊपर भाई अलग से वीडियो बनाऊँगा मैं, जब मेरा पुराने वाला सामान आएगा ना भाई, वो अलग वीडियो होगी भाई। वो वाली भाई नेक्स्ट लेवल होगी, जो भाई धमाके तो धमाका डालेगी भाई वहाँ पे एजेंसी में। क्योंकि भाई जो साउंड आ रही थी ना इसकी, मेरे को सुनेत वाले बोलते भाई कि नहीं चला भाई, चल पड़ेगी। तो भाई इतनी चलने में भाई इतना काम आया 20,000 का। अगर उनके मानने से मैं काम नहीं करवाता ना और इसको नहीं लेकर जाता, तो भाई पूरे इंजन की बैंड हो जाती भाई, बाजा बज जाता भाई पूरे इंजन का। ये अपना दिमाग लगाया, और भाई मेरे फ्रेंड्स वगैरह बोल रहे थे भाई वहाँ पे लेकर जा। भाई ये भगवान का भाई 2 दिन में भाई रैप्टर अपने पास आ गई है। और यहाँ पे होते ना भाई 1 मंथ या 1.5 मंथ भाई निकल ही जाना था, और रैप्टर हाथ में आने से रही। फिर अभी तो इन्होंने 2 ही दिन, ये था कि आज वहाँ पे ये था कि वर्कर तो बढ़िया थे,
लेकिन मेरे को आज मना कर रहे थे कि भाई नहीं देंगे, कल ले लेना, क्योंकि सप्लाई वगैरह देखनी थी उन्होंने। लेकिन मैंने कहा कि थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा लगा लो, 5-10 मिनट जो भी होता है। तो ये उन्होंने मेरी बात मान ली भाई। पूरा जो कूलेंट का जो सर्कल वगैरह था भाई, सब कुछ उन्होंने देखा, चलू के देखी 1-2 बार। उसके बाद इन्होंने मेरे को हैंड ओवर की है बाइक। उसके पहले हैंड ओवर नहीं कर रहे थे बाइक को, रैप्टर को। तो ये यार काम तो भाई बढ़िया है। तो अभी तो भाई पूरा भीगा हूँ, ठंड लग रही है काफ़ी ज़्यादा तगड़ी सी। तो चलते हैं, अभी तो घर ही जा रहा हूँ मैं।